Good morning, students. Today we are going to start our new topic, that is heart sound. Okay. Before I'm starting heart sound, I'm making a rough diagram of heart. This is a rough diagram of heart. Okay. Now हम इसे लेबल कर लेते हैं. This is left auricle, left ventricle. Same with this, right auricle, right ventricle. These valves are AV, यानी कि auriculo-ventricular valve. And apart from that, right ventricle से arise होता है. This is pulmonary artery. Okay. And left से arise होगा aorta. Okay. And इनमें भी ये वेल्व प्रेजेंट है, जैसे ये है और ये वेल्व है. इन वेल्व्स को हम बोलते हैं सेमी ल्यूनर वेल्व. Okay, this is whole rough diagram of human heart. So now start with heart sound. As we know, human heart कितने साउंड प्रोड्यूस करता है? There are lot of type of sounds, but आपके लेवल पर आपको सिर्फ 2 साउंड्स याद रखने हैं. फर्स्ट साउंड this is love. Okay. And second sound this is dub or dub, कुछ भी बोल सकते हो. ओके. सो ये साउंड कब प्रोड्यूस हो रही है, इनके लिए ट्रिक्स क्या है, आज हम वो इस लेक्चर में कंप्लीट करेंगे. सो यहाँ पर मैं एक कंपैरेटिव स्टडी बना रही हूँ. फॉर एक साइड मैंने राइट साइड पे मैंने लिया है लव और लेफ्ट साइड पे डब या डब. ओके. ये साउंड किस तरीके से स्टार्ट होते हैं या किस तरीके से ये साउंड प्रोड्यूस होता है, उसकी स्टडी कर रहे हैं. एज वी नो डब साउंड कैसे प्रोड्यूस होगा, उसके लिए डायग्राम पे आते हैं. ओके. ऑरिकल कॉन्ट्रैक्शन इनिशिएट होता है एसए नोड की वजह से. ओके. एसए नोड इम्पल्स जनरेट करता है, वो इम्पल्स ट्रैवल करती है थ्रू द वॉल ऑफ ऑरिकल्स. ओके. एंड जब वो ट्रैवल करेगी तो कॉन्ट्रैक्शन होगा, और कॉन्ट्रैक्शन होगा तो वॉल्यूम कम होगा, प्रेशर इंक्रीज होगा, और ब्लड कहाँ पंप कर दिया जाएगा? वेंट्रिकल्स में, दोनों वेंट्रिकल्स में, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल में. इस टाइम पर अब इम्पल्स कहाँ पहुंच जाएगी? एवी नोड के पास. एवी नोड से पुरकिंजे फाइबर्स के थ्रू होते होते वो वेंट्रिकल्स की वॉल में ट्रैवल करेगी. जब वे वेंट्रिकल की वॉल्स में ट्रैवल करेगी, उस टाइम पर वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन शुरू होगा. और कॉन्ट्रैक्शन शुरू होने जब बिगिनिंग होती है, कॉन्ट्रैक्शन की बिगिनिंग होती है, बिकॉज ब्लड पंप किया है ऑरिकल ने वेंट्रिकल में, तो ऑरिकल इस टाइम पर क्या है? कुछ खाली है. ओके. वहां वॉल्यूम ज्यादा है, प्रेशर कम है, यहां एंटर कर रहा है. एट दैट पॉइंट पर ये दोनों वेल, कौन से वेल? एवी वेल क्लोज होते हैं बाय प्रोड्यूसिंग साउंड लव. ओके. तो
लब साउंड कब प्रोड्यूस हुआ है और किसकी वजह से? ड्यू टू क्लोजर ऑफ एवी वेल्व. ओके, क्लोजर ऑफ AV valve of beginning of ventricle systole. ओके, कब हुआ है? एट वेंट्रिकल सिस्टोल के टाइम पर. ओके, सो नाउ नेक्स्ट साउंड, दिस इज डब साउंड. अब हुआ क्या है कि वेंट्रिकल्स के पास ब्लड आ चुका है, एवी वेल्व दोनों क्लोज हो चुके हैं. एट दैट टाइम पर अब वेंट्रिकल शुरू कर चुका है कॉन्ट्रैक्शन. अब जब कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो चुका है तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा एंड प्रेशर इंक्रीज होगा. प्रेशर इंक्रीज होगा तो जितने भी वेल्व वेंट्रिकल्स में प्रेजेंट है उन पे प्रेशर लगेगा. उसी टाइम पर जब ये प्रेशर पल्मोनरी आर्टरी एंड ओयोटा के पर जब ये प्रेशर पुश करता है, किसका प्रेशर? वेंट्रिकल के ब्लड का प्रेशर, वो क्या करेगा? सेमी ल्यूनर वेल्व्स को ओपन कर देगा. एट दैट टाइम सेमी ल्यूनर वेल्व ओपन हो जाएंगे. तो ड्यू ओपन हो जाएंगे और ब्लड कहाँ चला जाएगा? पल्मोनरी आर्टरीज एंड ओयोटा में. ओके, ये कब हुआ है? जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किए. ओके, इसी टाइम पर जब ये कॉन्ट्रैक्शन खत्म होगा और रिलैक्सेशन शुरू होगा तो वेंट्रिकल जब डायस्टोल यानी कि रिलैक्स करेंगे, एट दैट टाइम वॉल्यूम इंक्रीज होगा, प्रेशर डिक्रीज होगा. किसका? वेंट्रिकल्स का. वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, प्रेशर डिक्रीज हो रहा है. एट दैट टाइम ब्लड जो पल्मोनरी आर्टरीज और ओयोटा में गया था वो बैक फ्लो कर सकता है. इसीलिए ये जो वेल्व है, कौन से? सेमी ल्यूनर वेल्व्स, ये क्या हो जाएंगे? क्लोज हो जाएंगे बाय प्रोड्यूसिंग साउंड डब. तो ड्यू टू क्लोजर ऑफ सेमी ल्यूनर वेल्व, ठीक है, एट ये कब हो रहा है? ये वेंट्रिकल के डब लब साउंड कब आया? वेंट्रिकल सिस्टोल जब शुरू हुआ तब. और डब साउंड कब आ रहा है? एट बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकल डायस्टोल. ओके, कब शुरू होगा? एट वेंट्रिकल डायस्टोल पर. ओके, अब दोनों साउंड्स में क्या डिफरेंसेस हैं? अगर हम डिफरेंस की बात करें तो जो लब साउंड है, दिस इज लो पिच्ड साउंड होता है. और जो डब साउंड है ये कैसा है? दिस इज हाई पिच्ड साउंड. ओके, एंड लब साउंड कैसा होगा? लो पिच्ड है बट फॉर लॉन्गर ड्यूरेशन. दिस इज फॉर लॉन्गर ड्यूरेशन. एंड डब साउंड हाई पिच है बट शॉर्टर ड्यूरेशन. ओके, अगर हम दोनों के टाइम की बात करें तो बिकॉज कितने टाइम तक ये साउंड हमें सुनाई देता है? लो पिच्ड है, फॉर लॉन्गर ड्यूरेशन है, तो ये है 0.16 सेकेंड तक, यानी कि ऑलमोस्ट 2 कार्डियक साइकिल कंप्लीट हो जाती हैं तब तक ये साउंड हमें सुनाई दे सकता है. ओके, तब तक ये प्रेजेंट होता है साउंड. और डब साउंड, दिस इज फॉर शॉर्ट टाइम, तो इसका टाइम कितना है? द टाइम ऑफ डब साउंड, दिस इज ओनली 0.1 सेकेंड. ओके, अगर हम इनकी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस देखें दोनों की, तो देखो एक तरफ हम ले रहे हैं इंटेंसिटी,
ओके, इंटेंसिटी, और एक दूसरी तरफ दिस इज टाइम. सेम विद दिस, यहां हमने क्या लिया है, इंटेंसिटी एंड देयर इज टाइम. ओके, अब लो पिच्ड है और लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए तो इसका ग्राफ कैसा आएगा, कुछ इस तरीके का. नीट में कभी कभी ग्राफ से भी पूछा जाता है कि ये साउंड कौन सा है, तो आप बता पाओगे. ओके, और दिस इज फॉर कैसा है, दिस इज हाई पिच्ड फॉर शॉर्टर टाइम. तो साउंड कैसा, ग्राफ किस तरीके का दिखेगा, कुछ इस तरीके का. ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पे ट्रिक भी है. अब मैं आपको ट्रिक बता देती हूँ फॉर फर्स्ट साउंड. और फर्स्ट साउंड क्या है, वो है लब के लिए. ओके, लब के लिए मैं आपको ट्रिक बता रही हूं. तो हम इसको लिखते हैं लव ऑल. ओके, लव ऑल मतलब एल फॉर लब साउंड. ओके, ऑल में आता है फर्स्ट. ये कब सुनाई, कब प्रोड्यूस होता है, ड्यूरिंग क्लोजर ऑफ AV valve. Okay, and second L means this is for कब तक रहता है, this is longer duration. और फॉर कैसा होता है साउंड, हाई पिच और लो पिच, दिस इज लो पिच. सो अगर आपने ट्रिक याद कर ली तो आपको ये डिफरेंस याद हो जाएगा. फॉर डब, ट्रिक फॉर डब या डब साउंड. ओके, इसके लिए है ट्रिक है, दिस इज डोंट स्ट्रेस. ओके, एंड hate somebody. Okay, don't stress मतलब D for dub sound. Okay, stress S मतलब closure of semi-lunar valve. Okay, closure of semi-lunar valve. H means high pitched. Okay, and S for short time or short duration. This is all